चैटर बॉक्स बोलो क्या हाल चाल। जय श्री राम जी। एंड के पुलिस भी हमें ग्राही दे रही। ओना खला आजकल दाज बंद होई दा। यहां से जुगल कुछ और जी गए हैं बट ग्राही बगार दे के। ग्राही दे बड़ी हुई है कि तुम क्या करने आए हो? खाली चलने फिरने आए? डिप्रेशन में बाल बढ़ाता कोई? हां क्या मारा जागी होगा तो ऑक्सीजन कम हो जाएगी। आप जैसे भाई भी आते हैं। यह चैटर बॉक्स मस्ती का बॉक्स करता है रॉक्स। यह चैटर बॉक्स द चैटर बॉक्स बस करुण है। हेलो गाइस, यू आर वाचिंग द चैटर बॉक्स। का ये आज का व्लॉग हम यहीं से शुरू कर रहे हैं। आज परती है मल्ले वाले मुड़े ग्राही कराए बाजा मारी मारी सदिया ने आखे आओ लोग नहीं रुका है ग्राही नहीं दिया दे तो चलने अस भी लोगों को ग्राही लेने। सो गाइस ये देखिए मल्ले के सारे बंदे इकट्ठे हुए हैं। भैया किन्ने? जय श्री राम जय श्री राम। ग्राही किन्नी हुई है? ग्राही तो बड़ी हुई है। क्या बात है, बहुत पैसा ब्रो गोलू भाई। क्या चाल है? बस ठीक है भाई। आपका इंतजार कर रहे थे? आपका इंतजार कर रहे थे कब से? बस जय श्री राम। क्या चाल है? देखिए जी बहुत बढ़िया, हमने काफी मेहनत की अभी तक। हमने अभी हम डटे हुए हैं और हमने आज टारगेट लेकर चला कि हम कम से कम 20,000 ग्राही किसी करेंगे। अभी हमने गिना नहीं है, अभी हम गिना नहीं, बाद में गिनेंगे, कलेक्ट करेंगे। फिर भी जय श्री राम, आपका बड़ा बड़ा धन्यवाद, आप भी आए हमारे साथ। नमस्कार, जय श्री राम। गड्डी रुकी है, तुम्हें तो ये जा कराई कुछ है। जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम। चल रहा है काम काज? काम काज ठीक चल रहा है सर। लोगों का योगदान बड़ा अच्छा मिल रहा है। आप जैसे भाई भी आते हैं हमारे यहाँ, वो भी योगदान अच्छा देते हैं। ट्रैफिक वाले आए हैं, देखिए ग्राही देते हैं नहीं देते ना। चुंगी कराई इधर जे एंड के पुलिस भी हमें ग्राही देती हुई। ये देखिए जनाब जो चाचा जी, वो देखो चाचा जी ग्राही दे रहे हैं। जय श्री राम जय श्री राम। तो देखिए जनाब जे एंड के पुलिस भी हमें ग्राही दे रही है। जय श्री राम। सो गाइस हम ग्राही कर रहे थे, अभी यहाँ से जुगल कुछ और जी गए हैं, मतलब ग्राही बगैर दे के गए हैं। ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਨੱਪੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ, ਇੱਕ ਸਕੋਟੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਵੀ ਦੇ ਹੋਣੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੁਹੱਲੇ ਬੋੜੇ ਪਛਾਣੇ ਵੀ ਨੇ ਜੁਗਲ ਛੋਟ ਜਨਾਬ ਕੱਕ ਭਈਆ ਕੱਢੋ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਉੱਥੇ ਉਬਾਲੇ ਕੀਤੇ ਇਹਨੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ, ਅਨੇ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਪਛਾਣ ਲਿਆ। ਬਰੋ ਦੇ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਬਰੋ ਦੇ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਨਹੀਂ ਇੱਧਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਛਾਣ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜੁਗਲ ਛੋਰ ਹੁੰਦੀ? ਓ ਯਾਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਜੁਗਲ ਛੋਰ ਸਰਮੰਦ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਨੂੰ, ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਡੀ ਰੁੱਕ ਲਿਆ ਕੇ ਲੇਟੀ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਦੇ ਕੁੱਤੇ ਤੁਸ। ਉੱਪਰ ਗੱਡੀ ਚੱਕਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਗੱਡੀ ਹਾਇਰ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਗੱਡੀ ਪੀਲੀ ਪਲੇਟ ਨੰਬਰ ਵਾਲੀ ਸੀ। ਸਿਆਪਾ ਇਹ ਵੇ ਆਇਆ ਸਿਆਪਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਬੇਸਤੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਨਾ, ਇਹਨੇ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਪਛਾਣ ਲੈਣਾ ਕਿ ਕਦੇ ਪੈ ਸਕਾਟ ਜਲਾ ਪਿੱਛੇ ਜੁਗਲ ਛੋਰ ਹੋ ਰਹੇ। ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਗ੍ਰਾਈ ਕਰਨ ਰੋਕੀ ਗਈ ਨੀ ਯਾਰ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਗਲਤੀ ਨੇ, ਉਧਰ ਪੁੱਛੇ ਹੋਣਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਨਾਲ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋਣੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਿਆ ਗੱਡੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰੋਕੀ ਗਈ? ਆ ਇਹਨੇ ਗੱਡੀ ਦੇਖਿਆ ਹਾਇਰ ਕੀਤੀ ਤੁਸੀਂ, ਪਰ ਨਾ ਗੱਡੀ ਦੇ ਪੱਕਾ ਰੋਕਣੀ ਆ ਗੱਡਾ ਸ਼ੁਰੂ ਜਾਏ ਉਦਾ ਆ ਜਾਏ ਦਾ ਆ ਜਾਏ ਜਲਾਵ ਇਹ ਪੂਰਾ ਦਾ ਆ ਜਾਲਾ ਚਾਚਾ ਇਹ ਦਾ ਜਾ ਦਾਜ ਦਾ ਜਾ ਲੈ ਅੱਗੇ ਜਾ ਰਹੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਲੈ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜਨਾਬ ਦਾ ਆ ਜਾਲਾ ਦਾਜ ਕੋਲ ਨਾ ਖਲਾ ਅੱਜਕੱਲ ਦਾਜ ਬੰਦ ਹੋਈ ਦਾ ਦਾਜ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਜਾਦਾ ਨਹੀਂ ਦਾਜ ਕੀ ਗਿਆ ਹੈ ਫ੍ਰਿਜ ਗਿਆ ਅਲਮਾਰੀ ਗਈ ਹੈ ਅੱਛਾ ਹੋਰ ਕਾਕੜੀ ਹੈ ਕੀ ਕੀ ਗਿਆ ਫ੍ਰਿਜ ਦੇ ਅਲਮਾਰੀ ਫ੍ਰਿਜ ਦੇ ਅਲਮਾਰੀ ਹੋਰ ਕਾਕੜੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਮੇਰਾ ਫਰੂਟ ਦਾ ਟੋਕਰਾ ਆ ਵੀ ਆ ਇਹ ਯਾਰ ਗਲਤ ਗੱਲ ਆਖਿਆ ਦਾਜ ਬੰਦ ਹੋਈ ਦਾ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਆ ਯਾਰ ਆਣੇ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਸੁਣਾਓ ਟਾਈਮ ਆਣੇ ਦਾ ਇਹ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਹੀ ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਸੀ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਆ ਰਹੀ ਆ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਭਰਾਵਾ ਸਕੂਲ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਯੈਲੋ ਡਿਊਟੀ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਉਹ ਛੱਡੋ ਇਹਾਂ ਤੇ ਹਰੀ ਆ ਜਾਣੀ ਦੱਸ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਗੇਰਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਗੇਰਾ ਨਹੀਂ ਆ ਯਾਰ ਕੀ ਬੰਦੇ ਅੱਜ ਹਾਰ ਗਿਆ ਹੈ ਯਾਰ ਇਹਨੂੰ ਕੋ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਸ਼ਰਤ ਕਿੰਨੀ ਲੱਗੀ ਅੱਜ ਸ਼ਰਤ ਲੱਗੀ ਰਹੀ ਅੱਜ ਤੂੰ ਆਂਡ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਾ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਜੂ ਵਾਲੀ ਗੱਲਾਂ ਤੂੰ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਾ ਕਿ ਲਾਈਦੀ ਤੂੰ ਇਹਨੇ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਜੂ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰਤ ਖੇਲਣਾ ਤੇ ਬਾਕੀ ਲੋਕ ਕਿੰਨੇ ਲਾਈ ਸ਼ਰਤ ਬਾਕੀ ਟੋਟਲ ਸ਼ਰਤ ਦੀ 3700 ਰੁਪਏ ਦੀ 3700 ਰੁਪਏ ਚੰਗਾ ਚੰਗਾ ਤੋੜਾ ਪਿਆ ਸਾਨੂੰ 237 ਰਨ ਮਾਰੇ ਉਹਨੇ 35 ਮਗਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨੇ ਚੰਗਾ ਕੁੱਟਿਆ ਰਵਾਈ ਉੜਿਆ ਅਸੀਂ ਉਹਨੇ ਅਸੀਂ ਵੀ 4 ਰਨ ਤੋਂ ਹਾਰੇ 4 ਰਨ ਤੋਂ ਹਾਰੇ ਲਾਸਟ 11 ਰਨ ਚਾਰ ਹਾਂ ਮੀਆਂ ਖਾ 40 ਰਨ ਤੋਂ ਹਾਰੇ ਯਾਰ 4 ਰਨ ਤੋਂ ਹਾਰੇ 4 ਰਨ ਤੋਂ ਹਾਰੇ 6 ਵਾਲੇ 11 ਰਨ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਦੋ ਵਾਲਾ ਮਿਸ ਕਰੀ ਆ ਚੜਾ ਕੋਣ ਕੋਣ ਆ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਚੜ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਤੇ ਕਨੇਕ ਮੁੜਾ ਹੋ ਰਹੀ ਯਾਰ ਅਫਸੋਸ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇੱਕ ਵਾਲੇ ਛੱਕਾ ਹੀ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਲ ਚ ਛੱਕਾ ਨਾ ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਮੇ ਦੇ ਦਿਆ ਕਰੋ ਕਰੇ ਇੱਕ ਵਾਲੇ ਛੱਕਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਚੜਿਆ ਉਧਰ ਕੇ ਗ੍ਰਾਈ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਮੱਲੇ ਦੇ ਰਾਣਾ ਚਾਲ ਵੱਡਾ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਮਾਨ 50 ਵਾਰੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਮਾ ਇਹੋ ਬੋਲੇ ਨਾ ਕਿੱਥੇ ਦੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗ੍ਰਾਈ ਸੰਨੀ ਕਿ ਲਈ ਸਦਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੋ ਗਾਇਸ ਜਿਸ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਥਾ ਮੈਡਮ ਆ ਗਈ ਹਮਾਰੀ ਗ੍ਰਾਈ ਮੁੱਕ ਗਈ ਔਰ ਮੈਡਮ ਗਈ सो हाय गाइस स्कूटी के सफर में आप सब लोग का स्वागत है और मैं हूँ मीनाक्षी भगत। क्या हूँ कौन है आप हो? शिवम शिवम सिंह शिवम सिंह। सो गाइस जा रहे हैं हम फिर आज आज एक इंटरव्यू करने तो चलो बैठिए सिट हेयर बैठो ना
कॉम्प्लीमेंट ऑडियंस देगी। सुबह तो हम इधर आए थे, हमने वीडियो शूट की उनकी, तो ये आए थे तो हमारा गोप्रो भी इधर रह गया था और ये बॉक्स भी माइक वाला, तो भैया इतने अच्छे इन्होंने। थैंक यू सो मच भैया। कौन उठा रहा था भैया, कोई उठा रहा था ना? क्या पता कौन था, नाम नहीं उसका। कहते कोई उठा के लेके जा रहा था, मैंने बोला आपका नहीं, आप क्यों उठा रहे हो, वो वीडियो वाले भैया का। थैंक यू भैया, थैंक यू सो मच, थैंक यू ब्रदर। तो चलो यार, कि निशा लोग ने थे बाबू दौर भाई जी, क्या ठीक हो? सामान भूल गए यार आए। थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। सामान का याद नहीं रहता, तुम्हें नहीं होश रहती? तुम क्या कर रहे हो, कि तुम क्या करने आए हो, खाली चलने फिरने आए हो? मैं इंटरव्यू कर रहा था ना, इंटरव्यू कर रहा था, गुम हो जाता ना फिर तुम्हें। साड़ा इतने ना कोई अगर फ्री है ना, इसीलिए तुम बैठे हो। अच्छा फ्री है ना, फ्री दानी है, यारी का गिफ्ट है। सो गाइस हम इधर बाहू प्लाजा में आए हुए थे, अब यहाँ से निकल रहे, तो आगे हमने देखा बाहर आते ये क्या बना रहे हो या कुछ बताओगे? ये हम बना रहे हैं, जैसे कि आपने देखा होगा राइका फॉरेस्ट है जो सिद्रा में पड़ता है, और आप यहाँ पे पढ़ोगे वार्निंग लास्ट इंट्रेशन टू सिद्रा ट्रिप। तो हम दिखा रहे हैं कि जैसे कि अभी वहाँ पे हाईकोर्ट बन रहा है, तो वो हाईकोर्ट बनेगा, हाईकोर्ट के साथ ना और भी चीजें बनेगी, डेवलपमेंट होती है तो साथ में और भी चीजें होती है, तो और बनेगा तो फॉरेस्ट खत्म होगा जिससे ऑक्सीजन कम हो जाएगी, सिद्रा लोग जाते किस लिए हैं, हवा लेने के लिए, वो चीज़ भी खत्म हो जाएगी, तो वो भी ऐसा कोई एरिया बन जाएगा जहाँ पे पोल्यूशन ही आ रहा होता है, तो फिर वो उसका फ़ायदा नहीं है ना, वो डेवलपमेंट है बट एक सस्टेनेबल वे में नहीं हो रही है, तो वो एक तरह से ना थोड़े टाइम के बाद वो हमें उसकी ना कमी फील होगी जो फॉरेस्ट यहाँ से चले जाएगा। तो हमारा मेजर यही है कि थोड़ा सा आप हाई कोर्ट बनाओ पर एक ऐसे वे में बनाओ, सस्टेनेबल वे में, कि जो हमारी रिसोर्सेज है नेचुरल रिसोर्सेज वो थोड़े ठीक रहे, ठीक रहे, यही रहे मेन हमारा, यही है इसलिए हम ये चीज़ कर रहे हैं। तो लोग सुनते हैं? कुछ लोग सुनते हैं, कुछ लोग सुन के एक्शन लेते हैं, जैसे मैंने भी सुना था तो मैं यहाँ पे आ गया, तो हम हमारी भी यही जो सुनकर एक्शन नहीं लेते हैं उनको क्या बोलना चाहिए? उनको यही बोलना चाहिए कि उठो, अब अभी नहीं उठोगे तो कब उठोगे? जागी आओ महाराज, जागी आओ भरा, खड़ा उन्हें आखना ताजी हवा ले लो, उन्हें जम्मू की नहीं तो बाद दिल्ली वाला हिसाब वही है ना, सियाला च जिन्ना उत्थे जमी जाती है धुंद, तो इं इतें भी जमी आ करनी है, इतने भी जमी आ करनी बस। और जागी आओ महाराज, जागी आओ, ये देखो कितनी अच्छी है, स्ट्रीट आर्ट करिए, तुसीं जगाने की कोशिश करा दे हो। और ये सब ना पता है अलग-अलग कॉलेजेस से आए हुए हैं, तो ये कोई पहेली है, अलग-अलग कॉलेजेस से आए हुए हैं स्टूडेंट हैं ये सारे बच्चे। हाँ। और ये कोई पहेली नहीं बना दे अपने, मतलब इन दिल तू बना दे कि यार ये गलत हुआ था, इन्हें लब्भा था गलत हुआ था, तुसीं लब्भा गलत हुआ था, जागो तुस, जागो। मैम क्या बना रहे हो आप? जाने पहचाने से लग रहे हैं, जाने पहचाने लग रहे हैं, क्या बना क्या रहे हो मैम? हम ये स्ट्रीट आर्ट बना रहे हैं रायका फॉरेस्ट को बचाने के लिए, लोगों को अवेयर करने के लिए। जो लोग नहीं जाग रहे उनको क्या बोलोगे? उनको यही बोलेंगे कि अभी भी टाइम है, जाग जाओ नहीं तो बाद में पछताना पड़ेगा, और हमें इस चीज़ का एहसास है क्योंकि हम बैठे हैं अभी गर्मी में, हमें पता है जो लोग अंदर बैठे हैं एसीओ में उनको एहसास नहीं है। ये देखो जनाब, ये बेचारे बच्चे लग गए थे ना, किया मेहनत जो, तो परसों परसी हुई थे ना, लेकिन लिखा दे कह से लगा दे फॉरेस्ट बचाने वास्ते, तो तुस भी उठो यार, बचाओ फॉरेस्ट साडा। गाइस हम आए थे कहां पे, आए डोगरा चौक, हम आए गाइस डोगरा चौक में, क्योंकि क्योंकि मुझे थोड़ा सामान लेना है, तो मैं इधर आया हूं सामान लेने, इसीलिए ब्लॉग दियो ना, ये टिल्ली हम आए हम आए हम आए, क्योंकि आपकी एनर्जी इतनी टिल्ली है, मैं क्या करूं। हेलो हेलो हेलो, सो हेलो गाइस, क्या चल, सब बढ़िया? ओ हेलो गाइस, ओ चैटर बॉक्स बोलो, क्या हाल चाल है, बढ़िया है? दो दिनों से भाई साहब एब्सेंट थे, तो हमने स्क्रिप्ट लिखी नहीं, लोगों की कॉपी करके किया फिर वो, लेकिन चल गई है ब्रो। वो तो चलनी ही थी, लेकिन ये वाला जो डायलॉग है ना कि ये बड़े दिनों बाद मिले हैं, ये एक हफ्ते पहले वाले व्लॉग में भी यही था। अच्छा। और आज वाले व्लॉग में भी यही है। नहीं तू बाल क्यों बढ़ा रहा है, डिप्रेशन में है? हाँ? डिप्रेशन में बाल बढ़ाता कोई? हाँ। तो डिप्रेशन में नहीं, मेरे इतने बड़े थोड़ी है, ये तो नॉर्मल है, जिस दिन मेरे बाल लंबे हो गए सोचना मैं डिप्रेशन में। लड़कियां डिप्रेशन में बाल बढ़ाती नहीं, कटाती हैं, लड़के बढ़ाते हैं ना। बोल तो सैम क्यों किया मुझे? नहीं सैम की बात नहीं है, मैं तो ये बता रहा हूं ना, ये किस कौन से डिप्रेशन में कबीर सिंह बना हुआ? डिप्रेशन में है वो भाई, डिप्रेशन में हुआ है, डिप्रेशन में, डिप्रेशन। हां देखिए वो लड़की नहीं हमारी गाइस, ये जो आपके वो अलग चीज है, लेकिन गाइस ये जो हेट कमेंट्स आप लोग करते हो हमारे बारे में, उससे मुझे तो अच्छे लगते हैं यार, तू क्यों दुखी होता है? नहीं तुझे रिप्लाई करना पड़ता है। एक बार इन्हें कितना रिप्लाई, धीरे धीरे करके सारी सारी स्कीमें का नाम दुनिया में बता दे। चलो ये नहीं बताना मैंने, थैंक यू ये इस राज को राज रखने के लिए।
अब दोबारा तो नहीं करेगा ना किसी को रिप्लाई? करूंगा तो अपनी आईडी से करूंगा। फेक आईडी से करो तो तू बता देती है। चलो ठीक है। सो गाइस अब हमने ले लिया सामान सामून, हम निकल रहे हैं यहाँ से। चल ठीक है ब्रो फिर, है बाय बाय गाइस। बाय। और गाइस ये लोग बोलते नहीं है लेकिन आप लोगों ने सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है और शेयर भी करना है व्लॉग, ठीक है? जैसे जैसे लाइक सब्सक्राइब शेयर ऊपर ऊपर चढ़ता रहे कि सब्सक्राइब करके जा रहे हैं। सारी दुनिया बोलती है, तुम लोग भी बोल दो, कई किस लाती है, ये भी टैलेंट है, हैवी टैलेंट है। सो गाइस आज के ब्लॉग को हम इधर जीवन में ही खत्म कर रहे हैं। अब मीनाक्षी को छोड़ रहा हूँ अपने घर, मैं जा रहा हूँ अपना घर, ये घर अपने घर, तो सभी सही मोतरी मातरी जाओ अपने घर। सो बाय गाइस, बाय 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 बाय।